नमस्कार। मोटिवेशनल काफ़ी बातें चैनल में फिर से मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है नील मिस्टेक्स। नील मिस्टेक की बात हम अनेक संदर्भों में सुनते रहते हैं। साधारणतः विद्यार्थियों के विषय में हम यह बात अधिक सुनते हैं, मगर हमारे जीवन के हर पक्ष में नील मिस्टेक की धारणा को लेकर हम बात करते रहते हैं। आज मैं अपने जीवन में घटी एक अनुभव को आपके साथ इस वीडियो के द्वारा बांटना चाहती हूँ और मैं सोचती हूँ यह अनुभव शायद आपके लिए एक प्रेरकदायी विषय भी रह सकता है। मैं अपने कॉलेज के दिनों में टाइपराइटिंग सीखने के लिए एक इंस्टीट्यूट में दाखिला ले लिया था और मेरे साथ 4-5 विद्यार्थी भी उसी समय टाइपराइटिंग सीखने के लिए आते थे और वो टाइपराइटिंग भी 2 कक्षाओं में होती थी, लोअर और हायर। दोनों कक्षाओं में पढ़ाते समय हमारे मास्टर जी हमेशा हमें टाइप करते समय नील मिस्टेक लाने की बात पर जोर देते थे। हम भी हर बार टाइपराइटिंग करने के लिए बैठ जाते थे, तो हमारे मन में पहले यही लक्ष्य होता था कि आज मैं नील मिस्टेक के रूप में जो भी दिया है, उसे टाइप करके सर को दिखाए। टाइपराइटिंग करने के लिए बैठ जाती थी और एक बार एक गलती हो जाती है तो मेरे मन में बहुत उदासी फैल जाती थी और मैं सोचती थी आज भी मैं नील मिस्टेक टाइप न कर पाई। एक गलती होने के बाद जो मेरा जो ध्यान था यानी जो कंसंट्रेशन कम हो जाता था और 2-3 गलतियां और भी आ जाती थी। इस तरह से जब भी मैं हर कक्षा में जाती थी और टाइपराइटिंग करने के बाद उस कागज़ को सर से दिखाने की कोशिश करती, तब हमेशा सर कहते थे कि अगली बार नील मिस्टेक टाइप करना। नील मिस्टेक यह ध्यान मेरे मन में हमेशा चलता था और लक्ष्य तो वहीं पर रहता था, मगर कभी भी नील मिस्टेक पेपर को मैं सर को दिखा नहीं पाई। हर बार मैं कहीं न कहीं पर विफल हो जाती थी। कम से कम एक ही गलती ही सही नील मिस्टेक की धारणा से मुझे दूर कर देती थी। मैं बहुत निराश भी हो जाती थी कि सर एक दिन कह भी गए कि बाकी विद्यार्थियों को देखो, 2-3 विद्यार्थी थे मेरे साथ पढ़ने वाले, हमेशा वे नील मिस्टेक में टाइप करते थे। तो मुझे उनका उदाहरण देकर सर कहते थे कि उनको देखकर तुम्हें सीखना होगा कि नील मिस्टेक कैसे टाइप करना है। तो मैं बहुत निराश हो गई और मैं सोचने लगी कि मुझे कभी भी जीवन में नील मिस्टेक टाइपिंग करना नहीं आएगा और मैं उनके जैसा अंक भी नहीं लाने वाली हूँ। मगर घर जाने के बाद एक दिन गंभीर रूप से मैं जैसे कहते हैं ना आत्मावलोकन यानी इंट्रोस्पेक्शन करने की कोशिश करने लगी कि क्यों मैं नील मिस्टेक जैसा एक पेपर टाइप नहीं कर पा रही हूँ, कि मेरा जो ध्यान क्यों भटक रहा है, बाकी विद्यार्थियों जैसा मैं क्यों नहीं कर पा रही हूँ। ऐसे अनेक ऐसे प्रश्न मैं अपने आप से पूछने लगी और मुझे आखिर में एक उत्तर मिला जो मेरे लिए बहुत सहायकारी रहा। वह उत्तर आज तक मैं अपने जीवन में लागू करके देख रही हूँ कि मुझे लगा कि मैं अपने सामर्थ्य के बल पर जितना टाइप कर सकती हूँ वही मैं टाइप कर पाऊंगी। दूसरों को देखकर मैं निराश होने से या बेबस होने से मेरे जो परीक्षा के जो उत्तर पत्रिका में कोई भी बदलावट नहीं होने वाला है। तो मैं अपने ही सामर्थ्य के बल पर जितना टाइप कर सकती हूँ, दिया हुआ समय में कितने प्रश्न पत्रिकाओं के प्रश्नों को मैं टाइप कर सकती हूँ, उतना ही मैं कर पाऊँगी। ऐसा एक उत्तर मेरे मन ने मुझे दिया, जो बहुत ही उपयोगकारी उत्तर रहा। परीक्षाएँ समीप में आई और परीक्षाओं में हमेशा टाइपराइटिंग से संबंधित परीक्षाओं में स्टेटमेंट्स और जो लेटर, पत्र लेखन ऐसे कुछ देते हैं ना, उनको सबको हमें टाइप करके देना होगा। वह भी निर्णीत समय में हमें सब टाइप करके देना होगा। तो जब मैं नील मिस्टेक की जो लक्ष्य को लेकर मैं बैठती थी, हमेशा मेरा मन नील मिस्टेक की तरफ ही ज़्यादा झुका रहता था, तो मैं संपूर्ण प्रश्न पत्रिका को टाइप नहीं कर पा रही थी।
मगर एक बार मैंने अपने मन में जो निर्णय लिया, उसके हिसाब से मैंने टाइप करना शुरू किया। तब मैं संपूर्ण प्रश्न पत्रिका को सही ढंग से टाइप करके दे दिया। शायद उसमें 4-5 गलतियाँ ज़रूर हो सकते हैं। मैं कभी नहीं कहती कि वो उत्तर पत्रिका नील मिस्टेक से भरा हुआ था। तो परीक्षा के लिखने के बाद विद्यार्थियां इंतजार तो करते हैं परिणाम के लिए, यानी रिजल्ट्स के लिए। तो मैं भी बेसब्री से इंतजार कर रही थी। मुझे बहुत डर लग रहा था कि मैं ज़रूर अच्छे अंक नहीं लाऊंगी या तो शायद फेल भी हो जाऊंगी। मगर मेरे मन ने जो मुझे उत्तर दिया था, मुझे फेल होने का अवसर नहीं दिया, बल्कि ऊपर से इंस्टीट्यूट में जितने भी लोग लिखे थे, उनमें से सिर्फ मैं पास हो गई थी। क्योंकि मैं अपने सामर्थ्य के बल पर नील मिस्टेक की धारणा को सिर्फ लक्ष्य में रखा था, मगर अपनी तरफ से जो कोशिश है अच्छी तरह से मैंने किया और संपूर्ण प्रश्न पत्रिका में जितने चॉइस क्वेश्चंस हमें लिखनी है उतने मैंने लिख कर दे दिया था, यानी टाइप करके दे दिया था। यही एक कॉन्सेप्ट हमारे जीवन से भी हमें लागू करके देखना होगा, क्योंकि हमेशा जीवन में मिस्टेक्स या गलतियां हो ही जाती है। गलतियों की सूची को हमें सोचते हुए या तो उनको कम करने की दिशा में ही अगर हम सोचते रह जाते हैं, तो हम करने वाले कार्य से दूर भाग जाते हैं। या तो हमें डर भी हो सकता है कि मैं इस कार्य को नहीं कर पाऊंगा। तो नील मिस्टेक की कल्पना, यानी जो कॉन्सेप्ट या लक्ष्य को मन में रखेंगे और हमारे काम को हमारे सामर्थ्य के बल से हमें करते जाना होगा। चाहे वो छोटा काम हो या बड़ा काम हो, चाहे आप विद्यार्थी क्यों न हो या आप गृहिणी भी क्यों न हो, तो हमारे अपने लक्ष्य की तरफ से नील मिस्टेक या 100% परफेक्शन की दृष्टि में लक्ष्य हो, मगर काम अपनी ही सामर्थ्य के बल पर हो, तब शायद हम नील मिस्टेक की कल्पना को छू नहीं पाएंगे, बल्कि हम अपने काम में जरूर सफलता तो हासिल करेंगे ही, है ना। तो पहली बार मुझे लगा कि मैं अपने जीवन में जो कुछ अपनी तरफ से अनुभव के द्वारा सीखा है, शायद वो कुछ लोगों के लिए प्रभावकारी जरूर हो सकता है। तो मैंने सोचा यह नील मिस्टेक कॉन्सेप्ट सिर्फ टाइपराइटिंग के लिए नहीं, हमारे जीवन के लिए भी बहुत उपयोगकारी बन सकता है। तो आप भी आपके मन के विचार हमसे ज़रूर बांटिएगा। आपके विचार भी शायद अनेक लोगों के लिए प्रेरकदायी के रूप में काम कर सकते हैं। तो अगले हफ्ते और एक उत्तम विचार के साथ मैं आपसे मिलने की ज़रूर कोशिश करती हूँ। और मोटिवेशनल काफ़ी बातें चैनल के वीडियोस को अपने दोस्तों व रिश्तेदारों से बांटना मत भूलिएगा। धन्यवाद।